आज ये कुत्ता सुबह सुबह चीज को खा ही रहा होता है, तभी इसकी मालकिन आती है और कुत्ते से छोड़कर खुद खाने लगती है। अपनी मालकिन का इस तरह का हरकत देख करके कुत्ते को काफी ज्यादा गुस्सा आता है। ये कुत्ता दौड़ता हुआ जाता है, अलमारी से एक चीज का टुकड़ा लेकर चला आता है। अब उस चीज के छोटे छोटे छेदों में सबसे तीखे वाले सॉस को ऐड कर देता है। उस सॉस से भरे चीज को उस टेबल पे लाके रख देता है जिसपे उसकी मालकिन बैठने वाली होती है। इससे पहले है मेरे प्रभु जो इस वीडियो को देख रहा है, आप उनके माता पिता की उम्र को बढ़ा देना। उसके लिए आपको करना क्या होगा, बस वीडियो को एक लाइक और चैनल सब्सक्राइब करके कमेंट में हर हर महादेव लिखना। अब इस तीखे सॉस को खाने के बाद इस मालकिन का रिएक्शन कुछ ऐसा होता है, मतलब गजब।